हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आप लोगों के लिए क्या है साउंड ऑफ वर्बल यू। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ वर्बल यू। रीड अलाउड, जोर से पढ़ेंगे आप, मैं बोलूंगी, उसके बाद थोड़ा सा समय मिलेगा, आपको भी बोलना है साथ में। ओके। TUB, टब, टब मीन्स टब। JUG, जग, जग मीन्स जग या सुराही। GUN, गन, गन मीन्स बंदूक। SUN, सन, सन मीन्स सूरज। दोबारा से रिपीट करते हैं। टब, टब मीन्स टब। जग, जग मीन्स जग या सुराही। गन, गन मीन्स बंदूक। सन, सन मीन्स सूरज। रीड एंड लर्न, पढ़ना और याद करना। जो भी वर्ड्स आएंगे आपको याद करने हैं साथ में। FUN, फन, आनंद लेना, मजा लेना। GUN, गन, बंदूक। NUN, नन, चर्च में महिला पुजारी को नन कहा जाता है। SUN, सन, सूरज। CUB, कब, शेर का बच्चा। DUG, डग, खुदाई करना। JUG, जग, जग मीन्स जग या सुराही। MUG, मग, मग मीन्स मग्गा। BUL, बुल, बैल, सांड। FULL, फुल, पूरा भरा हुआ। PULL, पुल, खींचना। PUSH, पुश, धकेलना या धक्का देना। RUN, रन, दौड़ना। GUM, गम, चिपचिपा पदार्थ चिपकाने के लिए जो ग्लू यूज करते हैं उसे भी गम कहा जाता है। BUSH, बुश, बुश मीन्स झाड़ी। MUCH, मच, मच मीन्स बहुत ज्यादा। अब आप लोगों के लिए यहाँ पे हम लेके आए छोटी सी पोयम। तो आइए, लेट अस रीड। द बॉय ईट्स ए नट। द बॉय ईट्स ए नट। द बॉय ईट्स ए नट outside a hut. The nut is yum, says his mum. अब ये एक बार और रिपीट करेंगे, अगेन रिपीट करेंगे प्लीज। द बॉय ईट्स ए नट outside a hut. The nut is yum, says his mum.